हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको रमेश नाम का रिंगटोन बनाकर दिखाने वाले हैं और साथ ही साथ डाउनलोड करेंगे ही, प्ले करके भी दिखाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले गूगल पे करना क्या होगा, यहाँ पे गूगल पे सर्च करना होगा रमेश, ठीक है, रमेश और नेम रिंगटोन। बस दोस्तों आपको बस सर्च कर देना होगा। सर्च करोगे दोस्तों तो यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट देख सकते, डाउनलोड रमेश नेम रिंगटोन विथ म्यूजिक विथ प्रोकेला। तो यहाँ पे दोस्तों ये सब म्यूजिक फ्री में मिलता है। तो बस दोस्तों आपको क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों चैनल पर अगर आप हमारे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपको नीचे जाना होगा, देख सकते हो यहाँ पे आपके नाम का रिंगटोन आ चुका है। यहाँ पे आप प्ले कर सकते हो चाहोगे तो, मैं अभी प्ले नहीं करूँगा। और यहाँ पे आप डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करके आप अपने नाम का और भी रिंगटोन बना सकते हो। और साथ ही साथ नीचे आओगे तो आपके नाम का देख सकते हो 5-6 और रिंगटोन मिल जाएगा नीचे में। और चाहो तो यहाँ पे अपने नाम और देख सकते हो पिकअप द कॉल अलार्म दिया गया है। यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो म्यूज़िक को अपने हिसाब से, और नया म्यूज़िक डलवाना चाहते हो तो आप एडिट कर सकते हो वहाँ पे लिख कर। और दोस्तों यहाँ पे चलिए हम आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो बस दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना होगा। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो देख सकते हो डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। बस दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे तो देख सकते हो डाउनलोड होने वाला है। तो देख सकते हो मेरे भाई यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। ये देख सकते हो ओपन दिया गया है। तो ओपन पे आप क्लिक करके इसको प्ले भी कर सकते हो। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।